छात्रों, आज हम कक्षा 10 की 19वीं कविता तोता और इंद्र जो नरेंद्र मालवीय जी द्वारा रचित एक श्रेष्ठ संवाद काव्य है, उसके अंतिम पद्यांश की समझ इस ऑडियो से प्राप्त करेंगे। छात्रों, प्रस्तुत काव्य के प्रथम दोनों पाठ से संलग्न ऑडियो से हमने तोते का वृक्ष के प्रति कृतज्ञता के भाव का परिचय प्राप्त किया। हमने देखा कि भगवान इंद्र जब एक बार काशी नगरी के बाहर स्थित एक वन या जंगल के निकट से गुजर रहे थे तो उन्होंने एक बड़ा आश्चर्यचकित कर देने वाला दृश्य देखा। उन्होंने देखा कि एक सूखे पेड़ पर एक तोता अनजान अनाड़ी बनकर बैठा हुआ था, उदास। ऐसे में भगवान इंद्र उस तोते के पास गए और उसे प्रश्न करते हैं कि इस वन में तो एक से बढ़कर एक हरे भरे पेड़ हैं, तो तुम उन्हें छोड़कर इस सूखे वृक्ष पर भला क्यों बैठे हो? तब तोते ने जो जवाब दिया, उसी जवाब से हमें छात्रों तोते के वृक्ष के प्रति की जो मित्रता है सच्ची, उसका परिचय प्राप्त होता है। तोता भगवान इंद्र से कहता है कि महाराज, यह पेड़ पहले बहुत ही सुंदर था। यह पेड़ तो इस वन की शान था, गौरव था। हम सब पक्षियों को यह पेड़ अत्यंत प्रिय था। जितना यह पेड़ आपको सुंदर दिख रहा है, उतना सुंदर दिख रहा था भूतकाल में, उतना ही वह बलशाली भी था। हम सभी पक्षियों को यह अत्यंत प्रिय था। इस वृक्ष पर ही तो मेरा जन्म हुआ था। इसी वृक्ष ने तो मुझे खाने के लिए फल आदि दिए, धूप ठंडी में मेरी रक्षा की। इस वृक्ष की मोदमयी छाया में ही तो मैं पल बढ़कर बड़ा हुआ हूँ, मैंने होश संभाला है। हालांकि एक बार जब एक शिकारी इस जंगल में आया और उसने जब इस वृक्ष पर विष बुझे बाण छोड़े, तब से हे भगवान इंद्र, हे देव, यह वृक्ष धीरे धीरे सूखता जा रहा है और अब इस वृक्ष के बुरे दिन चल रहे हैं। परंतु मैं इस वृक्ष के बुरे दिन के समय उसके भूतकाल के अनगिनत एहसानों को भला कैसे भूल सकता हूँ। अब तो मैंने तय कर लिया है कि इस वृक्ष के साथ ही साथ मेरे प्राण निकलेंगे, पर मैं इस वृक्ष को छोड़कर कहीं जाऊँगा नहीं। छात्रों, वृक्ष के प्रति की तोते की इसी कृतज्ञता से भगवान इंद्र प्रसन्न होते हैं और वह तोते से वरदान मांगने के लिए कहते हैं। पर उसके पहले तोते का वृक्ष के प्रति जो भाव है, सहानुभूति है, कृतज्ञता है, उसी का परिचय देती हुई पंक्ति यहाँ दी गई है, जो इस प्रकार है। वृक्ष के प्रति अपने सच्चे प्रेम का, सच्ची मित्रता का परिचय देता हुआ भगवान इंद्र से वह तोता कहता